आपको जिन लोगों के लिए आज दस्तक देकर आवाज उठानी है वो कोई साधारण लोग नहीं है। ये वो लोग हैं जो देश के लिए गर्व का पल लाने में अहम भूमिका निभाते हैं, लेकिन सरकारी उदासीनता ने यह हाल बना दिया कि अब जिस चंद्रयान के चंद्रमा की तरफ उड़ान भरने पर पूरी दुनिया में भारत का यशगान होता है, उसी चंद्रयान के लिए लॉन्चिंग पैड तैयार करने वाली यूनिट हेवी इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन यानी HEC के सैकड़ों कर्मचारी उधार लेकर, कर्ज लेकर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। आरोप है कि 17 महीने से इनके हक का वेतन नहीं मिला है इन्हें।